श्रद्धालु बहुत दिनों के बाद आज अपने रॉयल एनफील्ड मोटरसाइकिल ले रहे हैं हमारे स्टोर से। उनका बहुत दिनों का सपना पूरा हो रहा है। हेलो, गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम टू अनदर न्यू ब्लॉग। तो लास्ट वीडियो में जनता कहली आम आज गोटे धमाका करवा के जाऊँ, तो चलो भीतर के जीवा धमाका करमा। चलो
अरे चला लोग बहुत दिनों के बाद आज अपने रॉयल एनफील्ड मोटरसाइकिल ले रहे हैं हमारे स्टोर से। उनका बहुत दिनों का सपना पूरा हो रहा है, इसी चलते हम इनसे जो कुछ बन सकता है हम करवा रहे हैं। तो बस पर मुझे जहाँ तक पता है आलोक जी का कुछ कराया नहीं है, उनकी माता जी का करवाया है, क्योंकि बुकिंग उन्होंने करवाया था। तो वो अकेले आते तो कभी नहीं होता, ये ले जाते। कांग्रेचुलेशन आलोक जी, आपका रॉयल एनफील्ड मोटरसाइकिल के लिए हमारे ओर से एक तोहफा है, आप कीजिए। भाई बहुत है एक फोटो एक फोटो मुझे तो नहीं खाना कुछ बातें कोच मत बोल मैं चालू हो जाता तीन मुझे हेलो चलो 1 2 3 ನೀವು ರೆಡಿ ಹೋಗಕ್ಕೆ ದಿವಾನೆ ರೈಟ್ ದಿಕ್ಕ ಗುಮ್ ಮಾಡ್ಕಲ್ಲ बोलो तो ओ थैंक यू वेलकम टू माय ओके आओ चले तो ऋतिक ओके ये डेट छाड़ देली ये क्रिसमस होचे नेक्स्ट जनता ऋषि जब तो फोन ना लापरे न्यूट्रल होचे स्टार्ट मार
सो फाइनाली आमर नुआ गाड़ी आसिक डिलीवर हो गला तो आम नुआ गाड़ी डिलीवरी नहीं गलु आपण मैंने देखिपे यहाँ हूँ रॉयल एनफिल्ड मेटियो 350 तो मुई बहुत गुड़े गाड़ी सर्टलिस्ट कर रखी थी करिश्मा XMR नेबी इटा नेबी सेटा नेबी बोली बहुत गुड़े लिस्टिंग करी बट फाइनाली आम बुली केन्द्री कर रॉयल एनफिल्ड के आसलु रॉयल एनफिल्ड मेटियो 350 डिलीवरी नेलु आज रॉयल एनफिल्ड भवानीपटना शोरूम रु आउ फाइनाली गाड़ी आमर पाखे आसीगला तो मुझे जेन सरप्राइज कथा कहूली जेन कहूली धमाका हवा इटा हूँ धमाका तो फाइनाली आपण मान सामना रे आम रिवील कर दूँ जेन मैंने मुझे इंस्टाग्राम रे फॉलो कर मो स्टोरीज मैंने जब देखुव आपण मैंने जापारे बहुत गुड़े हिंट्स जब पाई जाइए बट इटा फर्स्ट टाइम मुई यूट्यूब रे रिवील करछे इटा हूँ नुआ गाड़ी इटा हूँ रॉयल एनफिल्ड मेटियो 350 आउ इटा हूँ गोटे यूनिक कलर आगु मैट फिनिश रे आसला बट इटा हूँ शाइनिंग ब्लैक जेनटा कि फर्स्ट इन कलाहांडी आउ इटा के कुआ जाउछे फायरबॉल ब्लैक तो आके आपण माने बहुत गुड़े इंटरेस्टिंग वीडियोस देखबा के पाइबे गाड़ी तो आसीगला ना तार माने बुझी जो जे हमर बहुत गुड़े टूरिंग वीडियोस हवा तो ट्रैवल ब्लॉग्स एंता लाइफस्टाइल ब्लॉग्स माने आपण माने डिमांड करथिले तो गाड़ी सेति लागि रेडी मुई भी रेडी तो एबे बहुत गुड़े लाइफस्टाइल और ट्रैवल ब्लॉग्स आसबा गाड़ी के नहीं कर आमे बहुत गुड़े जगह रे टूर करमु आ गोटे इंटरेस्टिंग जिनस जे भवानीपटना रॉयल एनफिल्ड शोरूम रे माने तांकर रॉयल एनफिल्ड रो निजर गोटे राइडिंग ग्रुप अच्छे भवानीपटना रे तो मुई भी से ग्रुप रो गोटे मेंबर ही गली ना एबे तो से राइडिंग ग्रुप रो मेंबर ही सारली ना आउ से माने बहुत गुड़े जगह के टूर रे जैसन ट्रिप रे गोटे ग्रुप ही करी निजर निजर रॉयल एनफिल्ड बाइक्स नहीं करी तो मुई एबे से ग्रुप रो मेंबर तो एबे आमे फाइनली बहुत गुड़े ट्रिप्स करि पारमा एंता ग्रुप रे ट्रिप्स करि पारमा आ तार वीडियोस माने आपण माने देखबा के पाइबे तो बहुत इंटरेस्टिंग कंटेंट आसबा के जाउछे आउ से लगे आपण मान सपोर्ट दरकार चैनल के ग्रो करवार लगी तो इंटरेस्टिंग वीडियोस आसुचे तो आपण मैंने चैनल के सब्सक्राइब नहीं तो प्लीज चैनल के सब्सक्राइब कर रख तो हाँ हाँ जीवार आगु आपण मान कही दे कि गाड़ी नामकरण करमा तो गाड़ी ना आपण मैंने बाछन तो कमेंट सेक्शन रे लिखी कर कह जे गाड़ी ना काଣା रखमा गोटे इंटरेस्टिंग ना बाछिक आपण मैंने दियन तापर आम किछिटा ना सर्टलिस्ट कर देखमा केनटा इंटरेस्टिंग ना लगुचे तापर गाड़ी ना से हिसाब से रखमा तो जार दिमाग रे जहाँ आसचे ना गाड़ी लगी तो नामकरण करवा लगी ना मने सजेस्ट करो तो गोटे ना इंटरेस्टिंग ना गोटे गाड़ी लगी रखमा आउ जेंदा कहली कंटेंट आके बहुत गुड़े आसचे सेंता कंटेंट आम इंटरेस्टिंग कंटेंट बनैमा आउ ट्रैवल ब्लॉग माने आसबा तो बहुत गुड़े राइडिंग ये सब वीडियोस आसबा तो बहुत बढ़िया लगबा है तो आज धमाका इटा थिला तो आउ भी धमाका करमा आउ गोटे धमाका हवा अच्छे तो एंता आपण मैंने वीडियो के फॉलो कले ही जानबे तो गोटे धमाका के आम रिवील कर देलु आपण मन सामान इटा हूँ रॉयल एनफिल्ड माने बुलेट के कहसन ना गन शॉर्ट गन तो शॉर्ट गन लोडी गला ना आउ धमाका भी ही जाउची तो एनीवेज आम बहुत गुड़े इंटरेस्टिंग वीडियो आनवा के जाऊँ तो आज वीडियो एतकी रखमा आपण मन केनता लगला आज वीडियो आज सरप्राइज आज धमाका तो प्लीज कमेंट्स रे लिखबे आउ एटलिस्ट तो भाई कांग्रेचुलेशंस तो कह दियो एतके तो कर पारबो हला तो वीडियो जदि भल लागला वीडियो के लाइक करो फिर गोटे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो रे देखा चलो बाय बाय।